गुड मॉर्निंग एवरीबडी. आई थिंक यू ऑल आर फाइन. यू ऑल आर इंजॉइंग योर स्टडीज. इन माई लास्ट प्रीवियस क्लास आई हैव एक्सप्लेन्ड द चैप्टर फैमिली टाइम एंड आई होप यू ऑल हैव डन रीडिंग प्रैक्टिस ऑफ दैट चैप्टर. हैव यू डन? ओके, यस, यू ऑल हैव डन. सो ब्रेस योर सेल्फ बिकॉज आई एम गोइंग टू recap that chapter. So let's start. Today's date is 23rd April 2020. Okay, this is the date and the day is Thursday. And the subject is EVS. And the chapter is, the name of the chapter is Family Time. Okay, this is the name of the chapter. So we are going to recall this chapter. In my last previous class I have told you how many types of family we have read in that previous class. There are three types of families. ठीक है, कितनी types की families होती है? Three types of families. One is nuclear family. In this family only parents and children live together. Second one is joint family. Second one is joint family. In this type of family, parents, children, grandparents, uncle, aunts, cousins, all live together. Okay, this is called a joint family. And third one is single parent family. In this type of family, only one parent, either a father or mother, live with children. Okay, this is called single parent family. Now why do we all need family? हमें family क्यों चाहिए होती है? We need family because our family members help us when we are in trouble. We all have fun together. We love and care for each other. Okay? And we respect each other. So that's why we need a family. Without family, we are nothing. We all need family. And our family members are our relatives. Sister and brothers are our siblings. And one more important thing, our mother's parents are our maternal grandparents and father parents are our paternal grandparents. I have taught you in my last previous class. Okay? And we should keep in touch with our relatives and meet them during there is any occasion, vacations, weddings, festivals. We should help each other. Okay, so this is the explanation part of this chapter. Now I'm going to start the exercise work of this chapter. So open your notebook everybody. I'm writing first difficult words of this chapter, so you all have to write that difficult words with me. Okay, so open your notebook, start writing. Put the date first in your notebook. Write the day and write CA and the name, number of this chapter. Chapter 3,
name of this chapter is family time. Now first we will do difficult words. मैंने आपको जब चैप्टर एक्सप्लेन किया था तो कुछ वर्ड्स भी अंडरलाइन करवाए थे. सो आई होप आप लोगों ने रीड करने की प्रैक्टिस की होगी. सो सम ऑफ देम आई एम राइटिंग हियर. सो रीड विद मी एवरीबडी. ट्राई टू रीड विद मी. ओके एवरी आप जो भी वर्ड लिखेंगे स्मॉल लेटर्स में ही लिखेंगे. एन यू सी एल ई ए आर न्यू क्लियर. ओके आप इसे कैसे रीड करेंगे? एन यू न्यू सी एल ई ए आर क्लियर. तो आपका पूरा वर्ड क्या बना? न्यूक्लियर. न्यूक्लियर मीन्स स्मॉल. ट्राई टू रीड विद मी. ओके टी ए पे आर ई एन टी एस रेंट्स. क्या बना? पे रेंट्स. आप कोई भी वर्ड हो उसे हाफ ऑफ करके अगर रीड करने की कोशिश करेंगे तो आप डेफिनेटली उसे रीड कर पाएंगे. पी ए पे आर ई एन टी एस रेंट्स. क्या बना पूरा वर्ड? पेरेंट्स. पेरेंट्स का मतलब आपको पता है? आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू. सी ओ यू एस आई एन एस कजन्स. कजन्स आप इसे रीड करेंगे कजन्स. सी ओ यू एस आई एन एस कजन्स. ओके नंबर फोर एस आई बी सिप एल आई एन जी एस सिबलिंग्स. एस आई बी सिप एल आई एन जी एस लिंग्स. तो आपका बनाइए सिबलिंग्स. क्या वर्ड बना? सिबलिंग्स. ब्रदर्स एंड सिस्टर्स आर कॉल्ड सिबलिंग्स. ओके फर्स्ट वर्ड इज न्यूक्लियर. न्यूक्लियर पेरेंट्स. रीड विद मी पेरेंट्स. थर्ड इज कजन्स एंड फोर्थ वर्ड इज एस आई बी सिप एल आई एन जी एस लिंग्स. तो पूरा वर्ड बना आपका सिबलिंग्स. ओके नाउ आर ई री एल ए टी लेट वी आई टी आई वी ई एस री रिलेटिव्स. क्या बना? रिलेटिव्स. वर्ड क्या बना आपका? रिलेटिव्स. रिलेटिव्स मीन्स रिश्तेदार. ओके नाउ सिक्स्थ वर्ड इज पी आई सी पिक एन आई सी एस पिकनिक्स. दिस वर्ड इज पिकनिक्स. सेवेंथ आर ई एस रिस्ट पीई सी टी पैक्ट रिस्पेक्ट. आप एक दूसरे का आदर करते हैं ना, रिस्पेक्ट. एट ओ डबल सी ए ओके. ओ डबल सी ए ओके एस आई ओ एन एस जन्स. ठीक है ओकेजन्स. नाइन्थ वर्ड इज वी ए सी ए वी ए सी ए वेके टी आई ओ एन एस वेकेशंस. अब इसमें देखो जब एस आई ओ एन एस आता है तो जन्स का साउंड आता है, जब टी आई ओ एन एस आता है तो शंस का साउंड आता है. हमने इसको पढ़ा था ओके जन्स वेकेशंस. ठीक है दोनों के थोड़ा सा डिफरेंट होगा साउंड में. टेंथ डब्ल्यू ई डबल डी आई एन जी एस वेडिंग्स. दिस वर्ड इज वेडिंग्स. वेड प्लस आई एन जी एस लग गया तो वेडिंग्स. ओके सो रिपीट दीज वर्ड्स विद मी अगेन. राइट दीज वर्ड्स इन योर नोटबुक. अपनी नोटबुक में ये वर्ड्स आपको लिखने हैं एंड रिपीट दीज वर्ड्स. न्यूक्लियर फर्स्ट वर्ड इज न्यूक्लियर. सेकेंड वर्ड इज पेरेंट्स. थर्ड इज कजन्स. फोर्थ इज सिबलिंग्स.
फिफ्थ इज रिलेटिव्स, सिक्स्थ इज पिकनिक्स, सेवेंथ इज रिस्पेक्ट, एट्थ इज ओकेजन्स, नाइन्थ इज वेकेशंस एंड टेंथ इज वेडिंग्स. ओके, नाउ मूव टू नेक्स्ट. राइट क्वेश्चन आंसर्स. क्वेश्चन आंसर. क्वेश्चन नंबर वन इज व्हाट इज अ जॉइंट फैमिली. व्हाट इज अ जॉइंट फैमिली. जॉइंट फैमिली क्या होती है? यस, कैन यू टेल मी व्हाट इज अ जॉइंट फैमिली? आप लोगों को सबको पता है? यस, राइट डाउन. अ जॉइंट फैमिली, अ जॉइंट फैमिली इज अ फैमिली इन which in which children in which children live in which children live with their parents, grandparents, uncles, aunts and cousins. Okay, a joint family is a family in which children live with their parents, grandparents, uncles, aunts and cousins. This is called a joint family. Okay? So, आप लोगों को बहुत अच्छे से याद हो गया होगा कि joint family क्या होती है. Now, I am giving you one question. You solve it yourself. Okay? This is your homework. Write down in your notebook. This is your homework. Your question is, tick the correct answer. Okay? Tick the correct answer. A part is, who are not your relatives? Who are not your relatives? आपको यहाँ पे क्या करना है? इसमें टिक लगाना है. ऑप्शन इज फ्रेंड्स, ठीक है, एंड अंकल्स. इसमें से जो भी ऑप्शन आपका करेक्ट है उसमें से एक में से, अगर हु आर नॉट योर रिलेटिव, अगर आपके फ्रेंड्स आपके रिलेटिव नहीं है तो इस पे आप टिक लगा सकते हैं. अंकल्स आपके रिलेटिव नहीं है तो आप इस पे टिक लगा सकते हैं. इन दोनों में से जो भी आपका आंसर करेक्ट है आप उस पे टिक लगा दीजिए. ठीक है, नाउ बी पार्ट इज, माई मैटर्नल, माय मैटर्नल ग्रैंड मदर इज, माय मैटर्नल ग्रैंड मदर इज माय डैश मदर. जो आपकी मैटर्नल ग्रैंड मदर है वो किसकी मदर है? आपके फादर की और आपकी मदर की.
Okay. Now C part is, your C part is who takes you out for fun. Who takes you out for fun? आपको fun के लिए कौन fun कौन कराता है? आपके parents और आपकी aunts. Okay? Now I'm giving you two more questions of this. Now D part. D part is sisters and brothers, sisters and brothers are our dash. जो sister और brother होते हैं वो हमारे क्या होते हैं? Cousins और siblings. Okay? इन दोनों में से जो भी आपका आंसर करेक्ट है आप उसे यहां पे लिखेंगे, आप उस पर टिक लगाएंगे. ई पार्ट इज वी हैव डैश विद आवर फैमिली. हम अपनी फैमिली के साथ क्या करते हैं? Joint or fun. ठीक है, these are your tick the correct answer question. So think it and tick the correct answers. Okay, this is your homework for today and you can tally your answers in the next video. Okay. Bye-bye.